बहुत परेशान करने वाला है ये। उसने मुझे पूरी तरह ठप कर दिया। ये रोज ही अंदर बाहर भागता रहता है। खुश किस बात पर रहता है ये? नहीं भाई, आधा तो मैं ही यहाँ चौकीदार बनी बैठी हूँ। आज सबक सिखाती हूँ। इसे बाहर से ही बंद कर देती हूँ। आओ इसे अच्छे से जाम कर देते हैं। ठीक है, हो गया। तुम लोग क्या कर रहे हो? अंदर आने दो, ये तो जान और मौत का मामला हो सकता। डॉक्टर, वो नींद में ही सांस लेना कैसे बंद कर गया? एयरवे में रुकावट हुई थी, जिससे रेस्पिरेटरी अरेस्ट हो गया। अच्छा हुआ समय पर यहाँ ले आए, वरना जान भी जा सकती थी।